हेलो दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम सीबीएसई क्लास 10th का चैप्टर द ब्लैक एरोप्लेन देखने जा रहे हैं, जिसके राइटर हैं फ्रेडरिक फॉस्टे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। आने वाली और वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम इस वीडियो को विदिन 4 मिनट्स में कवर करेंगे। तो अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। द ब्लैक एरोप्लेन एक बहुत ही मिस्टीरियस स्टोरी है। उस रात आसमान में एक भी बादल नहीं था और पायलट बहुत खुश था, क्योंकि लोग सो रहे थे और वो उनके ऊपर आसमान में उड़ रहा था। वो अपने ओल्ड डकोटा से फ्रांस टू इंग्लैंड यानी अपने होम टाउन जा रहा था। वो अपने हॉलीडेज के बारे में भी सोचता है, जो कि बहुत जल्द शुरू होने वाली थी, और उसे अपनी फैमिली से भी मिलना था। उसने जब अपनी घड़ी की तरफ देखा तो उसमें रात के 1:30 बज रहे थे। जब उन्होंने खिड़की में से बाहर देखा तो उन्हें लगा कि उन्हें स्ट्रीट्स के बड़े बड़े लाइट दिखने लगे हैं। फिर उन्होंने अपने रेडियो पर कहा, डकोटा 088 हियर, कैन यू हियर मी? मैं अब इंग्लैंड की तरफ उड़ान भर रहा हूँ। ओवर एंड आउट। फिर एयर ट्रैफिक कंट्रोल रूम से तुरंत जवाब आता है, डकोटा 088, हम तुम्हें सुन सकते हैं। अब तुम्हें 12 डिग्री वेस्ट मुड़ना होगा। ओवर एंड आउट। पोइट सोचता है कि वो ब्रेकफास्ट के टाइम तक घर पहुंच जाएगा और रॉयल इंग्लिश ब्रेकफास्ट कर सकेगा। अब तक सब कुछ अच्छा था और फ्लाइट भी बहुत आसान थी, और अब पेरिस 150 किलोमीटर पीछे था। एकदम से उनके सामने घने बादल आ जाते हैं, जो कि एक पहाड़ की तरह लग रहे थे। वो उस पुराने प्लेन से ऊपर भी नहीं जा सकते थे, और उनके पास इतना फ्यूल भी नहीं था कि वो ईस्ट और वेस्ट होकर स्टॉर्म को पार कर लें। वो वापस लौटने का सोचते हैं, लेकिन उन्हें अपने घर पहुंचना था, तो वो रिस्क लेकर बादलों में घुस जाते हैं। जैसे ही वो बादलों में घुसते हैं, सब कुछ काला हो जाता है और उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं देता है। वो एयर ट्रैफिक कंट्रोल रूम से कम्युनिकेट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वहां से उन्हें कोई रिप्लाई नहीं मिलता। और जैसे ही वो कंपास की तरफ देखते हैं तो उनका कंपास भी काम नहीं करता, और वो इससे काफी डर जाते हैं। लेकिन फिर अचानक से उन्हें एक ब्लैक एरोप्लेन दिखाई देता है, और उन्हें लगता है कि ये ब्लैक एरोप्लेन उन्हें बचाने आया है। और फिर वो उस ब्लैक एरोप्लेन के पीछे एक बच्चे की तरह जाने लगते हैं। आधे घंटे तक वो उसके पीछे जाते रहे, और लास्ट में उनके पास सिर्फ 10 मिनट का और फ्यूल बचा। और फिर आगे वाला ब्लैक एरोप्लेन एकदम से नीचे जाने लगता है, और वो भी उसके पीछे पीछे नीचे की तरफ जाने लगते हैं। वो देखते ही देखते बादलों से बाहर आ जाते हैं, और उन्हें एयरपोर्ट दिखने भी लगता है, और वो सेफली लैंड हो जाते हैं। और अब उन्हें ब्लैक एरोप्लेन कहीं भी दिखाई नहीं देता। उसके बाद वो जल्दी से कंट्रोल रूम की तरफ जाते हैं और वहां पर पूछते हैं, वो ब्लैक एरोप्लेन कहाँ गया? मुझे उससे मिलना है। मुझे उससे एक बार थैंक यू बोलना है। वहां पर बैठी महिला बताती है कि वहां पर कोई भी प्लेन नहीं था, रडार में सिर्फ आपका ही प्लेन शो हो रहा था। और फिर वो सोचने लगते हैं कि वो कौन था जिसने मुझे यहाँ पर बिना रेडियो, बिना कंपास और बिना फ्यूल के यहाँ पर सेफली पहुँचाया। यहाँ पर हमारी स्टोरी ख़त्म होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। आने वाली और वीडियोस को देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।